न्यूरोथेरेपिस्ट। और आज जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ, जिन लोगों को नी में बहुत ज्यादा पेन होता है, एक कदम चलना भी मुश्किल होता है और नी के आसपास स्वेलिंग आ जाती है या जो गैपिंग है वो काफी कम हो जाती है, घुटने आपस में टकराते हैं और चलने के बाद कई बार झटके भी लेता है घुटना गैप की वजह से। और कई बार क्या है कि वो आवाजें भी आती हैं। तो उसके लिए नी की क्या बेस्ट एक्सरसाइज हो सकती है, बेस्ट टेक्निक क्या है, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। वीडियो के हर एक पॉइंट को आप ध्यान से देखेंगे, कोई भी पॉइंट मिस नहीं करेंगे, वीडियो को पूरा देखेंगे क्योंकि ये आपके बहुत ही काम की वीडियो है। किसी को भी कितना भी तेज दर्द हो तुरंत आराम आ जाएगा। बहुत ही बेहतरीन टेक्निक है। पिछले 12 साल से मैं काफी लोगों पे मैंने इस टेक्निक से काफी लोगों की जो दिक्कत थी नी में वो 100% तक लोगों की ठीक हुई है। उसके बाद मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, तो देखेंगे ध्यान से। ये इनकी नी है, तो नी के आसपास का जो एरिया है इसको 20 बार रबिंग करेंगे। उसके बाद 10 टाइम 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। उसके बाद 1 2 3 और उसके बाद 1 2 3 फिर 3 बार 1 2 3। उसके बाद हल्का सा पैर को नीचे की तरफ खींचना है 3 बार 1 2 3। उसके बाद इस पे हाथ रखे 1 2 3। 3 बार ऊपर और 3 बार नीचे, ऐसे आपको करना है। 3 टाइम ऊपर की तरफ और 3 टाइम नीचे की तरफ, उल्टे लेटना है। दोनों हाथ ऊपर की तरफ। फिर इसके बाद इस एरिया पे शोल्डर ब्लेड के आसपास 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 3 पॉइंट बनाने 6 बार। ये ऐसा 6 बार मैंने ऊपर दिया, 6 टाइम ये 6 टाइम ये एक 2 बार मैंने ऐसे किया। इसके 3 ट्रीटमेंट देने, मैंने एक ही दिया है अभी। 6 पहले, फिर 6 फिर 6 फिर 6 फिर 6 फिर 6। ये एक ट्रीटमेंट होता है, मैंने एक ही दिया है। और जिन लोगों को डायबिटीज है उनको ये ट्रीटमेंट नहीं देना है। केवल उनको ये घुटने पे ही देना है, जिनको डायबिटीज है उनको वो बैक वाला ट्रीटमेंट नहीं देना है। उसके बाद क्या करना है, जैसे इनके इस पैर में दिक्कत है तो नी के पीछे का जो हिस्सा है उसको हम 20 बार आराम से, नी में बहुत ज्यादा झटका ना लगे, क्योंकि अगर आप प्रेशर से दोगे तो उनको दिक्कत बढ़ जाएगी। तो बहुत ही आराम से हल्के उससे प्रेशर से देना है। तो 20 टाइम मैंने ऐसे किया, 20 ऐसे। उसके बाद सीधे लेटना है आपको। ये ट्रीटमेंट देने के बाद क्या हुआ कि इनकी जो कैपिंग है वो थोड़ी सी फ्री होगी। तो उसके बाद क्या, जो कैप का जो एरिया है क्लॉकवाइज देनी है, ऐसे ऐसे कैप के आसपास। और ये 3 टाइम करना है, 3 ऐसे और 3 ऐसे, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। फिर उसके बाद 1 2 3
दूसरी साइड में इस पटेला को आगे पीछे करना है, ऐसे मूवमेंट कराना है 3 टाइम, और उसके बाद बैक टूवर्ड्स। ये जो जॉइंट है इनका, इस जॉइंट पे ये अंगूठा रख के 1 2 3 1 2 3, इस जॉइंट पे 3 पॉइंट बनाने, पहला, दूसरा, तीसरा, और इसको जैसे ही प्रेस करना है उसके साथ नी को भी मूवमेंट करना है, और उसके बाद ऐसे रखना है। उसके बाद इस मसल्स को 1 2 3 4 5 5 से 6 पॉइंट बनाने, 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6, फिर इधर 1 2 3 4 5 5 से 6 पॉइंट भी बना सकते हैं, 6 पॉइंट भी हो सकते हैं, और ऐसा 3 बार हमने ऊपर किया, 3 बार नीचे। नी से ऊपर, पटेला से ऊपर हल्का हल्का प्रेशर देते हुए जाना है आपको। सात 8 पॉइंट बना सकते हैं, और ये आपको 3 बार ऐसे करना है। कितनी भी पुरानी समस्या हो और कितना भी ज्यादा पेन हो, आप 2 से 3 सिटिंग के बाद देखेंगे कि आपका जो पेन है वो काफी कम हो गया है, और धीरे धीरे आपका जो मूवमेंट है वो बहुत अच्छा होता चला जा रहा है, और वहां जो स्वेलिंग है वो भी कम होती चली जाएगी। और ये एक दिन में ये ट्रीटमेंट काम नहीं करता। कई बार कुछ लोग ये सोच के आ जाते हैं सेंटर पे कि मैं एक दिन में ठीक हो जाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे वीडियो डाल भी रहे हैं कि हमने एक दिन में नी पेन ठीक कर देते हैं। तो कभी भी मेरे पास अगर आप आना चाहते हैं या मुझे कॉल कर रहे हैं, तो आप ये ध्यान रखें कि कभी भी कोई भी इस तरह की जॉइंट की समस्या एक दिन में ठीक नहीं होती। इसलिए मैं आपको टेक्निक्स भी शेयर करता हूँ और ये बता भी देता हूँ कि कभी भी आप आते हो तो ये सोच के मत आओ कि एक दिन में ये ठीक हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि मेरी वीडियो आगे भी आपको मिलती रहे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें और बाकी लोगों तक शेयर कर दें जिनको इस तरह की समस्या रहती है। और ये एक दिन में ठीक होने वाली प्रॉब्लम नहीं है जो एक दिन में ठीक हो जाएगी या जादू से ठीक हो जाएगी। ये सारी जो ऐसे जो दावे करते हैं वो लोग सब गलत करते हैं, क्योंकि ये एक दिन में कभी भी ठीक नहीं होती ये समस्या। अगर गैप है तो वो कभी भी एक दिन में ठीक नहीं हो सकता। अगर लिगामेंट टूटे हुए हैं तो वो एक दिन में नहीं जुड़ सकते। तो आज का इतना ही, आगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।